मैंने सोचा नहीं था कि Realme कंपनी इतना बड़ा स्कैम करेगी। हाल ही में लॉन्च हुए Realme के 11 सीरीज को 1 मिलियन यूजर्स को बेचा गया था, वो भी ओनली 3 मंथ्स में। जब यूजर्स ने फोन ले लिए तो उन लोगों को इस Realme के स्कैम के बारे में पता चल गया। तो क्या स्कैम था आप लोगों को वीडियो में आगे पता चल जाएगा। उससे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि आप लोगों ने हमारी 10K की फैमिली कंप्लीट करवा दी। और मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को हमारे वीडियो ऐसे ही पसंद आते रहे। और चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जल्दी से कर लो और हमारे फैमिली का एक हिस्सा बन जाओ। देखिए Realme ने जब 11 सीरीज के 1 मिलियन फोन बेचे तो सभी यूजर्स को पता चल गया था कि वो डिवाइस प्री एक्टिवेटेड है, यानी कि उस फोन को पैकेजिंग के पहले ही यूज किया गया था और फिर से पैक करके शोरूम्स में भेजा गया था।